तो देख सकते हैं गार्डन में आई हूँ वीडियो बनाने। एक बंदर आके बैठ गया है और सारे बच्चे लोग उसको परेशान कर रहे हैं। तो बहुत प्यारा क्यूट सा बंदर है, आप सब देख सकते हैं। वीडियो भी नहीं बना पा रही हूँ, सब लोग परेशान कर रहे हैं उसको। और देखिए कितना प्यार से बैठा है, करीब से देखिए आप लोग, देखो कितना प्यार से बैठा है। तो बहुत प्यार से बैठा है दोस्तों, बट उसको मस्ती ही लोग कर रहे हैं, इसके लोग परेशान हो जा रहा है, इधर भगा रहे हैं उधर भगा रहे हैं उसको। तो बहुत परेशान हो जा रहा है, देख सकते हैं। और जानते हो दोस्तों उसका मुंह काला है और उसका जो पूंछ है देखिए कितना नीचे लटका है, बहुत बड़ा है दोस्तों, बट बहुत ही प्यारा है। लोग उसको सच में जीने ही नहीं रहे। देखिए ना, जितने बच्चे लोग हैं उसके ही चक्कर में पड़ गए हैं, आप लोग देख सकते हैं। सारे बच्चे लोग उसके ही चक्कर में ही पड़ गए हैं। और डिस्टर्ब भी मुझे हो रहा है, मुझे वीडियो बनाने के लिए हो ही नहीं रहा। मेरे पति बहुत डर रहे हैं इससे, अब मुझे तो नहीं डर लग रहा है सच बताऊं तो आप सब देख सकते हैं वहीं पे बंदर बैठा हुआ है और बहुत प्यारा है। देखिए वहाँ घूम भी रहा है, अब इधर ही आने के लिए वो सोच भी रहा है। देखिए देखिए आ भी रहा है, देख सकते हैं आप, देखिए देखिए बैठा है ना, देखिए देखिए कैसा बैठा है। तो सब लोग दोस्तों उसको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि उसको आया है कहीं से, लगता है बिछड़ गया है, खेलने के लिए आया है, बट उसको कोई खेलने ही नहीं दे रहा है और बहुत प्यार से बैठा है। देखिए आप, देखिए देखिए कितना प्यार से बैठा, देखिए चल भी रहा है, देखिए देखिए देखिए। अब लगता है हमारे पास आने के लिए वो सोच रहा है, देखिए। तो देखिए बहुत प्यार से बैठा है और सब लोग उससे मस्ती ही कर रहे हैं। देखो आता है तो करीब में दिखाएंगे। देखो कितना, सच में दोस्तों एकदम इंसानों जैसा है, बहुत प्यारा है सच में। देखिए कैसा चल रहा है, देखिए जा रहा है ना वहाँ पे। सब खिला भी रहे हैं, आप सब देख सकते हैं, सब लोग उसको खिला रहे हैं। अगर खिलाएंगे तो मतलब बहुत अच्छे से रहेगा, बट उसको लोग परेशान कर रहे हैं ना, इसके लिए इधर उधर इधर उधर वो भाग रहा है। और हम भी वीडियो नहीं बना पा रहे, मेरे हस्बैंड उसको देखकर बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, क्या बताऊँ आप लोग को। तो ये और में आएगा तो मैं आपको दिखाऊंगी, तब तक मैं शॉर्ट थोड़ा बना लेती हूँ, और नहीं तो बना भी नहीं पाऊँगा। और देखिए इधर से पूरा गार्डन खाली है, क्योंकि बच्चे लोग सब उसके ही चक्कर में पड़े हैं। सारा गार्डन खाली है, आप सब देख सकते हैं ना, ये पूरा भरा रहता तो सब उसके ही चक्कर में पड़ गए हैं। और उसको खिला भी रहे हैं सब लोग, देखिए देख सकते हैं। देखिए बच्चे कितना प्यार से खा रहा है, नल्ली है, कुरकुरे खा रहा है, देखिए बहुत क्यूट लग रहा है दोस्तों। रुकिए मैं करीब से उसको दिखाती हूँ आप लोग को ना, हमारे ब्लॉग में बने रहिए हैं। और बहुत प्यार से वो बैठ खा रहा है, और अगर मस्ती ना करें तो बहुत अच्छे से रहेगा, क्योंकि देखिए जानवर लोग से मस्ती करेंगे तो गुस्सा आएगा ही। तो इसके लिए देखिए कितना प्यार से उसको खिला रहे हैं, देखते हैं, देखिए कितना प्यार से खा रहा है, देखिए देखिए ना कितना प्यार से खा रहा है, बहुत क्यूट है दोस्तों। उसका मुंह जो है ना वो ब्लैक है, अब जा रहा है देखिए। अब पूंछ उसका देखिए कितना बड़ा है, देख सकते हैं, पूंछ बहुत बड़ा है। देखिए देखिए कितना प्यार से बैठ गए, देखो खा रहा है, ये देखिए देखिए कितना प्यार से वो भाई खिला रहे हैं तो खा रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए खा रहा है ना, सब देख सकें। देखिए देखिए
कितना प्यार से बैठा है, जैसे अपन बैठते हैं ऐसे वो भी बैठा है, आप लोग देख सकते हैं। देखिए देखिए देखो, अब बिस्किट खिलाएंगे उसको। अभी तो नल्ली खिला रहे थे, वेफर वगैरह खिला, बिस्किट खिलाएंगे। देखिए कितना प्यार से। बहुत क्यूट है दोस्तों। तो दोस्तों अब मैं जा रही हूँ वहाँ पे, शॉर्ट वीडियो बनाऊँगी और आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे ना तो बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि बंदर का सीन है और बहुत ही प्यारा है। सभी लोग उसके सेवा में लग गए, यानी बच्चे लोग उसके सेवा में लग गए हैं और सब उसके ही पीछे पड़े हैं। गार्डन पूरा खाली हो गया है। तो पानी पिएगा नहीं, कभी कभी पीते हैं ना। देखिए दोस्तों, झाड़ पे चढ़ गया। देखिए ये मस्ती करे उसके लिए तो मत चिल्लाते हो तुम लोग। क्या यार बोल रहा हूं। और दोस्तों आप सब देख सकते हैं, बंदर वो वाले जंगल में चला गया है और ये लोग बहुत मस्ती किए उसके साथ, उसको पूरा परेशान कर दिए बच्चे लोग और वो चला गया, वो जंगल में चला गया। अब मैं शांति से वीडियो बनाऊं, क्योंकि देखिए मुझे उससे डर नहीं लगता, मुझे तो उसको प्यार करने का मन कर रहा था, बट मेरे पति डर रहे थे। और ऐसे देखिए, जानवर से अगर आप लोग प्यार करोगे तो डरने की ज़रूरत नहीं। हाँ, उसको छेड़ोगे तो बहुत ही मतलब वो काटेगा, कुछ भी करेगा, तो बट उसको छेड़ने का नहीं, जानवर लोग को प्यार करने का, तो अपने आप चले जाएं। तो देखिए वो जो येलो वाले कपड़े पहने वो दोस्त उसको बहुत खिलाए पिलाए और इसके लिए वो चला गया उस जंगल में। वो उस साइड जंगल है, जो दीवार दिख रहा है ना, तो उस साइड जंगल है, तो उसमें वो चला गया। तो अब मैं फ्री होकर वीडियो बनाऊंगी और मेरे ब्लॉग में आप लोग बने रहिए, ठीक है। और देखना, बंदर की मस्ती आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। तो मैं अभी वीडियो बना लेती हूँ, उसके बाद आप लोग से बातें करती हूँ, ठीक है।